दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं भारतीय टीम इस बार एशिया कप का खिताब अपने नाम करे तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारत पाकिस्तान मुकाबले में रिजर्व डे पर भी बारिश ने दी दस्तक, निर्धारित समय पर भी नहीं शुरू हो पाया मैच, जिसके कारण डीएलएस मेथड का प्रयोग करके दोनों अंपायर ने डिसीजन लिया तो इस टीम को विजेता बनाया जाए। तो दोस्तों कैसे भारतीय टीम ने मैच रद्द होने के बाद भी पाकिस्तान टीम को चटाई धूल एशिया कप के फाइनल में बनाई जगह, ये सब हम आपको अपनी इस वीडियो में दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारतीय टीम एक बार फिर एशिया कप का खिताब अपने नाम करेगी या नहीं, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच सुपर 4 का मुकाबला खेला गया, जहां पाकिस्तान ने टॉस जीतकर पहले भारत को बल्लेबाजी करने का न्योता दिया, लेकिन बाबर का ये फैसला पूरी तरीके से उनके पक्ष में नहीं रहा। भारत के दोनों ओपनर रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने मिलकर पाकिस्तानी गेंदबाजों पर पहले ओवर से ही आक्रमण बोलना शुरू कर दिया। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर पाक गेंदबाजों की जमकर धुनाई की और भारतीय टीम को बेहतरीन शुरुआत दी। इन दोनों खिलाड़ियों ने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अपना अर्धशतक ठोक दिया और टीम को 24 ओवरों तक 2 विकेट के नुकसान पर 147 रनों तक पहुंचा दिए। लेकिन 24.1 ओवर में बारिश ने आकर मैच का पूरा रुख बदल दिया और मैच को रोकना पड़ गया। लेकिन लंबे इंतजार के बाद भी बारिश रुकने का नाम नहीं लिया। लंबे समय तक अंपायरों ने इंतजार किया कि बारिश रुक जाए, इसके बाद मैच को शुरू किया जाए, लेकिन बारिश रुकी नहीं और कई घंटे तक बारिश होती रही, जिसके बाद दोनों अंपायर ने मिलकर डिसीजन लिया कि इस मैच को रिजर्व डे पर खेला जाएगा। लेकिन मौसम देखकर यही लग रहा है कि रिजर्व डे में भी ये मैच नहीं खेला जाएगा, क्योंकि बारिश अभी भी हो रही है। मैदान से कवर को हटाया जा रहा है, लेकिन फिर बारिश आने के कारण ढक दिया जा रहा है। वहीं बारिश होने से मैदान पूरी तरीके से गीला भी हो चुका है और ऐसे में ये लग रहा है कि इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला नहीं हो पाएगा और दोनों अंपायर ने डीएलएस मेथड से निर्णय लिया कि इस मैच में भारतीय टीम को विजेता घोषित किया जाए, क्योंकि भारतीय टीम ने पाकिस्तानियों की जमकर धुनाई करते हुए केवल 24 ओवरों में ही 147 रन बना दिए थे, जिसे देखते हुए अंपायर ने बताया कि अगर 20 ओवर का मैच भी खेला जाता है तो पाकिस्तान के सामने 210 रनों से ज्यादा का लक्ष्य मिलता और ये संभव नहीं था कि पाकिस्तान की टीम इसको चेज कर पाती, जिसको देखते हुए भारतीय टीम को विजेता घोषित किया जाएगा। वहीं इस जीत के साथ भारतीय टीम ने एशिया कप की राह और भी आगे बढ़ा ली है और वहीं अपना फाइनल में जगह पक्की कर लिया है। इसी के साथ पाकिस्तान की करारी हार के बाद फैंस उनके पूरी तरह से निराश हो गए हैं और पाकिस्तान टीम का फाइनल में जाने का रास्ता भी मुश्किल हो गया है। तो दोस्तों भारतीय टीम को डीएलएस मेथड से जीत दिलाकर फाइनल की राह आसान कर दी गई। वैसे आपको क्या लगता है भारतीय टीम मेंबर एशिया कप का खिताब जीत पाएगी या नहीं, हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।